एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। तो फिर से एक बार स्वागत है मेरे चैनल पे। और कल मैंने वीडियो बनाया था कि कैसे अपने बाइक का चेन आप लोग क्लीन कर सकते हैं और कैसे आप लोग उसको एकदम पुराने से पूरा नया बना देंगे। उसका पूरा डिटेल्ड वीडियो मैं बना रखा हूँ कल, तो उसका लिंक मैं आई बटन पे दे दूँगा। और आज हम लोग जो मेन प्रॉब्लम है, बड़ा दिक्कत टीवीएस रेडर में और जिस भी बाइक में ड्रम ब्रेक है उसमें एक मेजर सा प्रॉब्लम है, जो कि पानी घुसने के बाद क्या हो जाता है, उसका ब्रेक में बहुत ही आवाज़ करने लगता है। अभी लेके चलेंगे इस बाइक को और जाके दिखाएंगे आपको कैसे इसको ठीक करना होता है, ठीक है। और एक प्रॉब्लम है यहाँ पे हो रहा है, देखो ये मैं चाबी को ले लेता हूँ। एक मुझे लग रहा है थोड़ा ये चेन जो है बस ढीला है, शायद मुझे लग रहा है, ठीक है। तो वो भी चेक करा लेंगे, ढीला तो लग रहा है थोड़ा सा, तो वो भी चेक करा लेंगे। थोड़ा नीचे लग रहा है मुझे, देखिए, तो वो भी मैं चेक करा लूँगा। देखो चेन कैसे नया सा लग रहा है, ठीक है। तो कल उसके बाद लूप भी किया था, तो चलिए चलते हैं। हम लोग आ गए हैं शॉप पे और यहाँ पे देखो, पहले इसको व्हील का जो ब्रेक्स में लगा हुआ है इसको खोल के नट को, ब्रेक्स को खोला जा रहा है। ब्रेक जो है उसको खोल रहा है, इसको निकाल लेंगे। निकाल के देखो निकल गया। ये जो पार्ट है ये वाला भी घिसेंगे और ब्रेक्स जो है ये भी घिसेंगे यहाँ से। दोनों को घिस के फिर अच्छे से पोंछ के लगा देना है, ठीक है। और ये देखो वो थोड़ा ल्यूब भी कर दे रहे हैं, जॉइंट्स जहाँ पे वहाँ पे ल्यूब कर दे रहे हैं। तो इससे क्या होगा, तो बारिश की वजह से पूरा धूल मिट्टी जम गया, पानी चला गया, ये थोड़ा फ्री हो जाएगा पूरा, तो आवाज़ नहीं करेगा। इसके बाद इसको घिस दे रहे हैं, देखिए सैंड पेपर से घिसेंगे। मेन प्रॉब्लम इसी का यही है कि भाई पानी घुसने से की वजह से ड्रम ब्रेक जो होता है उसमें बहुत ही दिक्कत होता है, आवाज़ करने लगता है, बहुत ही गंदा एक साउंड आता है इतना। और सामने कोई बंदा या कोई भी रहता है ना, बहुत वो डर जाएगा, ऐसा है, ठीक है। और इम्प्रेशन भी बहुत ख़राब निकलता है। एक तुम अच्छा सा बाइक लेके जा रहे हो, ऊपर से भाई ऐसा नॉइज़ आएगा, कैसा ही लगता है, ठीक है। देखिए इसको साफ़ कर रहे हैं, सैंड पेपर से घिस दे रहे हैं, तो इसको घिस रहे हैं अच्छे से। अब ये जो व्हील के अंदर का जो पार्ट है वो भी घिस देंगे, देखो घिस रहे हैं। तो ये भी घिसने के बाद इसको कपड़े से पोंछ देंगे। इसका भी जितना डस्ट है, देखो पोंछ रहे हैं, जितना भी डस्ट है वो निकाल देंगे। उसके बाद इसको सेट कर देंगे अच्छे से, देखिए कैसे पोंछ दे रहे हैं ठीक से। इसमें भी शायद ल्यूब चाहिए थोड़ा, हाँ देखो डाल दे रहे हैं ल्यूब इसमें, इससे फ्री हो जाएगा, अटकेगा नहीं, ठीक है। देखो पोंछ जितना भी होगा। और देखिए इसके बाद इसको लगा देंगे अच्छे से, पोंछ के इसको फिट कर देंगे फिर से। देखो अब इसको लगा दे रहे हैं, फिट कर रहे हैं पूरा। ये आप घर पे नहीं कर सकते भाई, ये व्हील का जो एडजस्टमेंट है ये सब आप घर पे खुद से नहीं कर सकते। इसके लिए बहुत थोड़ा एक्सपीरियंस चाहिए, तो इसके लिए मैं खुद से नहीं किया, दुकान पे जाके ही ये करवाना प्रेफर करता हूँ। तो ये बहुत ही एक दिक्कत है रेडर बाइक में, ड्रम ब्रेक्स जितने भी बाइक्स में हैं तो इनका बहुत ही दिक्कत होता है। बारिश के मौसम में तो भाई साहब क्या ही बोले, पूरा एकदम दिक्कत होता रहता है, इतना आवाज़ करता है क्या बोले। तो देखो इसको करके दे रहे हैं, उसको लगा रहे हैं, अब सेट हो रहा है इसका, अच्छे से सेट कर देंगे। उसके बाद इसका और आवाज़ नहीं होगा। अब इसका जो चेन है वो भी थोड़ा देख के दे रहे हैं, चेन सही है कि नहीं है। थोड़ा सा लूज़ था,
सही हो गया, देखो सही से पूरा ऊपर तक नहीं जा रहा है। इसको मैं ब्रेक को पकड़ लूँ, पकड़ के रखता हूँ। ऐसे टाइट किया जाता है, पीछे के व्हील को टाइट कर रहा है पूरा। चलिए चेन को भी देख लेते हैं कैसा है। अभी सही है, सही लग रहा है। तो हम लोग बाइक का जो ब्रेक है वो सही करा के आ चुके हैं। तो अभी आवाज़ नहीं हो रहा है एकदम भी, और चेन भी हम लोग ठीक करा लिए। देखो कितना वो था, अभी देखो थोड़ा कम कर लिया, लूज़ था थोड़ा, तो सब कुछ कर लिया है। थोड़ा चला के भी आप लोग को दिखा देंगे थोड़ा। तो अब बाइक अभी भी धोया नहीं है क्योंकि वॉश करूँगा फिर से। बारिश का मौसम है, ऐसे ही फिर से पानी वानी घुसेगा, फिर से गंदा हो जाएगा। तो एक बार में बारिश का मौसम चला जाएगा तभी एक बार में वॉश कर लूँगा बाहर से। अभी खुद ही कर लूँगा वॉश, थोड़ा पानी वानी डाल के खुद ही पाइप से कर लूँगा। तो ठीक है, दिखाते हैं हम लोग आप लोग को कैसा इसका आवाज़ नहीं हो रहा है, वो भी दिखा दूँगा। मस्त अभी चल रहा है। हाँ तो बाइक, अरे ठीक है देख लिया। अरे भाई इतना ब्रेक मारने में नहीं बोला, चलो सही है। तो भाई लोग ऐसे ही वीडियोस मेरे चैनल पे आप लोगों को मिल जाएंगे। तो भाई प्लीज़ चैनल को जाके सब्सक्राइब कर लो, ठीक है, और बेल आइकन भी दबा देना। और मेरे चैनल पे जितना भी वीडियोस आते हैं बहुत ही हेल्पफुल होता है, प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कर दो और लाइक कर दो इस वीडियो को, आपको अच्छा लगा तो। और इस वीडियो में एंड तक बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, बम भोलेनाथ।